दोस्तों ये है भारत का फर्स्ट फुली मेटेलिक केस वाला नॉइज मेरिन बड्स। ये बड्स आते हैं सुपर स्ट्रॉन्ग मेटेलिक केस के साथ, जो कि काफी स्ट्रॉन्ग है। डिजाइन थोड़ा सा क्रेजी है बट लुकिंग ऑसम ब्रो। आप इसको चैन पहनाकर और खुद पहनकर घूम सकते हो कहीं भी। इसमें आपको मिलेगा 32 डेसिबल हाइब्रिड ऑटो नॉइज कैंसलेशन, जो कि बाहर से आने वाली आवाजों को काफी हद तक कम कर देंगी। 13mm बेस ड्राइवर है फॉर डीप बेस एंड गेमिंग परफॉर्मेंस। 35 आवर्स का प्ले टाइम है। अगर आप एक यूनिक डिजाइन और स्ट्रॉन्ग ईयरबड लेने की सोच रहे हो तो ये नॉइज मेरिन बड्स आपके लिए बहुत ही बेस्ट होगा। और वीडियो को जल्दी से लाइक करके शेयर कर दो ताकि हमारे लिए भी बेस्ट हो जाए।